अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हालचाल है। उम्मीद करते हैं सब बेखौराफियत से होंगे। मैं आपका दोस्त शाहनवाज आज एक और नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारा यूट्यूब का चैनल वाजिद अली गॉड फार्म ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बने बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। हमारा फेसबुक का पेज वाजिद अली गॉड फार्म, उसे भी फॉलो करें और ग्रुप भी बनाया हुआ है वाजिद अली गॉड फार्म के नाम से, और बकरी फार्म साहिवाल के नाम से एक ग्रुप बनाया हुआ है, उसे भी ज्वाइन करें ताकि अच्छे अच्छे खूबसूरत जानवरों की वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। आज हम वीडियो बना रहे हैं, अली फरमान भाई हैं हमारे, ये उनकी वीडियो बना रहे हैं। उनके पास ये बच्चे हैं, इनमें कुछ ब्रीडर हैं और कुछ पट्ठे हैं। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम अली फरमान भाई। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है? खैरियत है? कितने जानवर हैं? 8 जानवर हैं। 8 हैं। इनमें नर कितने और मादियाँ कितनी हैं? 2 नर हैं 6 मादियाँ। 2 नर हैं 6 मादियाँ। सबसे पहले क्या दिखा रहे हैं, नर दिखा रहे हैं या मादियाँ? सबसे पहले आपको नर दिखाते हैं। चलें ठीक है जी, नर लेकर आएँ। सबसे पहले ये जी फर्स्ट पर आपको एक नर दिखा रहे हैं जी, ब्लैक डब्बे में है। इधर ले आए, थोड़ा सा इधर ले आए। इसकी क्या एज है? इसकी एज है भाईजान 8 महीने। 8 महीने का है। अच्छा। और जी अली फरमान भाई क्या मांग रहे हैं इसका? 38,000 इसका है। प्यार मोहब्बत करके कितने तक हो जाएगा? 35 का। कोई और गुंजाइश है? और हो जाएगी। हो जाएगी, ठीक हो गया। दूसरी साइड करें इसकी। ये जी इसकी दूसरी साइड है, ये चेक कर लें। कितने माह का बोला है? 8 माह। 8 माह। नंबर अपना एक दफ़ा बताएं। 0314 50 23 101 है। व्हाट्सअप इसी पर है जी। 0314 50 23 101 है जी। ये फर्स्ट टाइम जो है ना, फर्स्ट पर आपको दिखा रहे हैं ये बच्चा, ठीक है। और दूसरा पकड़ के लेकर आए, वो भी नर है जी। दूसरा जो है ना वो आपको नर दिखा रहे हैं जी, ये चेक कर लें जी। अली फरमान भाई इसकी क्या डिटेल है? ये कितने माह का है? ये भाईजान 6 माह का है। 6 माह का है। अच्छा, इसका क्या मांग रहे हैं? इसका भाईजान मांग रहा हूँ 35,000। प्यार मोहब्बत करके 32,000। 32,000 का। और गुंजाइश हो जाएगी? हो जाएगी। चलाएं जी, इसको चलाएं आगे। ये जी चेक कर लें, ये बच्चा है जी। दूसरी साइड करें इसकी। 32,000 का कह रहे हैं, उसमें भी थोड़ी बहुत गुंजाइश हो जाएगी। ये दिखा रहे हैं जी आपको नंबर 2 पर, ये ब्रीडर है। बाकी सारी पट्ठे हैं, आपको बाकी पट्ठों की तफसील बनाएंगे, इधर तफसील से बनाएंगे वीडियो। इधर करें, ये चेक करें, छोड़ दे, ले आए पट्ठे ले आए बाकी जो है जी। अली फरमान भाई ये पट्ट है? हाँ जी। शेरा के इसमें डब है ना? हाँ जी, शेरा डब में इसमें। ये जी इसका फेस चेक कर लें। अच्छा, इसकी उम्र क्या है? इसकी उम्र भाईजान 6 माह। 6 महीने है जी। क्या मांग रहे हैं इसका? इसका भाईजान मांग रहा हूँ 30,000। प्यार मोहब्बत 28,000। 28,000 की हो जाएगी। और गुंजाइश करेंगे? हो जाएगी। चलें ठीक है, बाद में आपसे पूछेंगे पुट्ठे के हिसाब से। दूसरी साइड करें इसकी। अगर कोई इकट्ठी आपसे ले तो क्या करेंगे? ये जी चेक कर लें, 6 महीने इसकी एज है जी। 30 मांगे, 28 करेंगे, उसमें भी प्यार मोहब्बत हो जाएगा। आप रब्ता करें, प्यार मोहब्बत और भी कर देंगे। छोड़ दें और अगला जानवर लेकर आएँ। ये जी चेक कर लें, ये एक पट्ट है जी 6 महीने। इसमें शेरा के डब हैं, दोनों साइडों में इसके डब आ रहे हैं शेरा में, ठीक है जी। 6 महीने एज इसकी बताइए जी, चीज़ चेक कर लें जी। इसकी क्या उम्र है? इसकी भी 6 माह। ये भी 6 महीने की है। अच्छा, इसका क्या मांग रहे हैं? इसका 32,000। प्यार मोहब्बत करके 30,000। और गुंजाइश हो जाएगी? हो जाएगी। और भी करेंगे। दूसरी साइड करें इसकी। ये भी 6 महीने की है जी, ये चेक कर ले, ब्लैक डब्बे में है ये, ठीक हो गया है। नंबर एक दफ़ा दोबारा बताएं। 0314 50 23 101। ठीक हो गया जी। व्हाट्सअप इसी पर है, कॉल भी है। बाकी पुट्ठे के हिसाब से रेट पूछेंगे कि क्या करते हैं, ये कितने में देंगे पुट्ठा। बाकी एक का आपको रेट लेकर दे रहे हैं और बाद में पुट्ठे का हिसाब लेंगे जी। अली फरमान भाई इसकी क्या डिटेल है? ये 5 माह की है। 5 माह की है। रेट क्या करेंगे इसका? इसका रेट 28,000 है। 28,000 करेंगे। प्यार मोहब्बत 26,000। 26,000 की हो जाएगी। और गुंजाइश करेंगे कि नहीं? हो जाएगी। दूसरी साइड करें इसकी। 26,000 की बोल रहे हैं जी। ये चेक कर लें, 5 महीने की है। कलर प्रिंट आपके सामने है, बाकी चीज़ क्वालिटी आपके सामने है। चलाएं इसको, भाई से रब्ता करें और जो भी होगा वो कर लेंगे। एक का रेट है, बाकी इकट्ठी का रेट आपको दोबारा से लेकर देंगे, लाट पूरी का जी। अली फरमान भाई इसकी क्या डिटेल है? ये भाईजान साल की है। 1 साल की है जी। अच्छा जी। क्या मांग रहे हैं इसका? इसका भाईजान 30,000 है। 30,000 प्यार मोहब्बत करके 28,000। कोई और गुंजाइश करेंगे? हो जाएगी। ये जी चेक कर लें, एक ये है, इसका ये फेस है। दूसरी साइड करें इसकी। ये जी इसकी दूसरी साइड है, ठीक है। बाकी छोड़ दे, जाने दे। बाकी इकट्ठे का भी रेट आपको लेकर देते हैं, ये एक का रेट आपको लेकर दे रहे हैं जी।
फरमान भाई इसकी क्या डिटेल है? ये भी साल की है। साल की है। ये इसका रेट क्या करेंगे? इसका 32,000। प्यार मोहब्बत 30,000 कोई और गुंजाइश करेंगे? हो जाएगा। ये जी चेक कर लें। इसकी दूसरी साइड करें, दूसरी साइड दिखाएं, दूसरी साइड। ये जी इसकी दूसरी साइड है। ये आज आपको अली फरमान के टोटल जो जानवर है आपको दिखा दिए, छोड़ दें, बाकी सबको इकट्ठा करें और इकट्ठी का जो है ना रेट लेते हैं अली फरमान भाई से कि सारी पुट्ठे के हिसाब से ये क्या करेंगे जी। ये चेक कर लें, ये लास्ट में दिखाई, ये नागरा में है जी। ये टोटल कितने जानवर दिखाए आपने? 8 जानवर दिखाए हैं अली फरमान भाई ने। बाकी एक एक का आपको रेट लेकर दिया। अभी पुट्ठे के हिसाब से पूछते हैं। अली फरमान भाई आगे आए। अच्छा, ये पुट्ठे के हिसाब से आप क्या करेंगे जी प्यार मोहब्बत करके? 26,000 ब्रीडर सने, ब्रीडर भी साथ में ही, सारी पुट्ठे के हिसाब से 26,000 में। इसमें कोई गुंजाइश हो जाएगी? कितने तक हो जाएगी? फाइनल 25 में दे देंगे जी। पूरी लाट है इसमें जी, 2 नर हैं और 6 मादियाँ हैं। टोटल आपको 25,000 के हिसाब से पुट्ठे के हिसाब से दे रहे हैं जी अली फरमान भाई। बाकी नंबर एक दफ़ा दोबारा बता दें। 0314 50 23 101 है। 0314 50 23 101। व्हाट्सअप भी यही है, कॉल नंबर भी यही है। ये आज आपको अली फरमान भाई की जी टोटल 8 जानवर दिखाए हैं। इनमें 2 ब्रीडर थे और 6 जो हैं वो पट्ठे हैं और अलग अलग रेट आपको लेकर दिया है और पुट्ठे के हिसाब से आपको बता दिए। इधर चलाएं इनको, पुट्ठे के हिसाब से बता दिया। 26,000 मांगा है और फाइनल 25,000 में कह रहे हैं कि 25,000 में दे देंगे। चीज़ें आपके सामने हैं, बाकी रेट आपको लेकर दिया है। भाई से आप रब्ता कर सकते हैं। और इसी के साथ शाहनवाज़ को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह जी नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होते हैं जी। अल्लाह हाफिज़।